गाइस, ये मेरा डे 1 है रूबिक्स क्यूब सॉल्व करने का। जिसको भी 1 2 3 3 क्रॉस 3 का रूबिक्स क्यूब सॉल्व करना है वो ये वीडियो देख सकता है। तो सबसे पहले हम ट्राई करते हैं कि हम एक डेज़ी बना सके। डेज़ी वाइट कलर का डेज़ी बनाना है और उसमें देखना है कि उसके साइड के कलर भी मैच होने चाहिए। यहाँ से मैच होना चाहिए, यहाँ से मैच होनी चाहिए, यहाँ से मैच होनी चाहिए और यहाँ से मैच होनी चाहिए। तो फिर उसके बाद जो है जब सारे कलर साइड साइड से मैच हो जाए तो फिर इसको कंप्लीट करते हैं। ये जो है इसको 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 कंप्लीट करना होता है। तो लिखते हैं तो इसमें देखना है आपको कंप्लीट करना है तो सही उसके बाद आपको देखना है ये वाइट का कलर कौन कौन सा है। ऊपर में ऑरेंज है और यहाँ पे ग्रीन है। इसको उसी जगह पे लेके जाओ। ये देखो इस जगह पे, ये यहाँ पे ऊपर में ऑरेंज है तो यहाँ पे ऑरेंज है, यहाँ पे ग्रीन है, ठीक है। तो सॉरी ब्लू है तो ब्लू। तो देखो ऐसे धीरे धीरे कंप्लीट होना चाहिए। अब देखना है कि वो कहाँ डालते हैं, कहाँ है। सिर्फ एक बचा है। ठीक है, देखो 3 बार करना है। देखो वाइट कंप्लीट हो गया। वाइट कंप्लीट होने के बाद देखो ध्यान से, वाइट कंप्लीट हो गया साइड में ऐसा है तो ये मिडल वाला है, इस लेयर को कंप्लीट करना होगा। ठीक है, तो इसको भी देखना है। ठीक है, ये हो गया। अब देखना है, देखो अब ये जो वाला है ये गलत जगह पे है, इसको सही करना है। कैसे करेंगे तो देखो, तो ये जो है
और यहाँ पे लेके आओ। ठीक है। यार ये कुछ इसको हटाना पड़ेगा। अब देखना है कि ये वाला जो है इसको इस जगह पे आना है ऐसा, तो इसको दूर लेके गए देखना है। इसके बाद और देखो सेकेंड लेयर पूरा सॉल्व हो गया। ठीक है, और देखो ये नीचे वाइट है, ठीक है, साइड में 2 लेयर बन गई हैं, ठीक है। ऊपर में डॉट है, लेकिन जब ऊपर में डॉट है तो आपको कहीं से भी ऐसे पकड़ना है, ठीक है, और हमको क्लॉकवाइज घुमाना है, राइट लेयर बोलेंगे और इसको फिर से एंटी क्लॉकवाइज। तो अब आप देखोगे कि कैसा स्ट्रक्चर बन गया है। जब ये ऐसे स्ट्रक्चर बन जाए तो आपको उसको ऐसे ऊपर वाले को ऐसे देखना है, इसको ऐसे, ठीक है, और फिर आपको इसको पकड़ना है, फ्रंट को क्लॉकवाइज घुमाना है, 2 बार राइट एल्गोरिथम करना है, फिर फ्रंट को काउंटर वे घुमाना है, ठीक है। देखो, तो अब स्टार्ट हमने वाइट डेजी से किया था, येलो का डेजी बन गया, ठीक है। तो ये था, ये डेजी बन गया। डेजी बनने के बाद ये ऐसा पूरा ऐसा मैच करना चाहिए, जैसा वाइट का मैच कर रहा था वैसा इसका। तो अभी यहाँ पे सिर्फ 2 साइड का ही मैच कर रहा है, एक ये और एक ये। तो
जो भी दो साइड मैच करता है, एक आपका अपोजिट डायरेक्शन में होगा, एक को आपको राइट हैंड में रखना है। राइट हैंड में रखने के बाद आपको शून्य एल्गोरिदम लगाना है। शून्य एल्गोरिदम, ये जो ट्रिक है ये मैंने वर्ल्ड रैंक 6 से सीखा हुआ है। जो वर्ल्ड रैंक 6 क्यूबिक रैंकिंग में जो आते हैं उनसे उसकी वीडियो सीखा हुआ है, और 2 दिन पहले ही बनाना सीखा। तो देखते हैं कि आज बनता है कि नहीं। तो उसके बाद शून्य लगाना है। तो उसके बाद ऊपर गए, ऐसा गया, ये ऐसा गया, ये ऐसा गया, ये ऊपर 2 बार ऐसे ऐसे, ये ऐसे। इसके बाद जब ऐसे किया तो आप देखो ऊपर डेजी, और ये हर साइड से मैच कर रहा है, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से। ठीक है, अब देखना है, अब जो यहाँ पर के जो कलर्स हैं कॉर्नर कॉर्नर वाले, वो कलर मैच होने चाहिए इसके एडजेसेंट कलर के साथ। ठीक है, तो जैसे कि ये वाला देखोगे तो रेड इस रेड के साथ मैच कर रहे हैं, येलो इस येलो के साथ मैच कर रहा है, ग्रीन इस ग्रीन के साथ मैच कर रहा है। ठीक है, फिर बाकी कहीं पे मैच नहीं कर रहा। तो जो मैच कर रहा होता है, ठीक है, जो मैच कर रहा होता है उसको, एक सेकंड, हाँ, उसको सामने में रखना है अपने इस कॉर्नर वाला मैच कर उसको अपने सामने में रखना है। उसके बाद ऊपर क्लॉकवाइज, ऊपर एंटी क्लॉकवाइज, नीचे, इसको वापस नीचे। ठीक है, तो अब आप देखोगे ऑलमोस्ट मेरा सब सही है। ठीक है, अब बस मुझे देखना है कि कौन कौन से कॉर्नर मैच कर रहे हैं क्या। एक साइड पे तो बन ही गया है, कॉर्नर पे यहाँ ये वाला कॉर्नर रेड, इसके रेड का एडजेसेंट यहाँ है, ग्रीन का एडजेसेंट यहाँ, येलो का एडजेसेंट यहाँ है। ठीक है, वैसे ही यहाँ पे ऑरेंज का एडजेसेंट यहाँ है, येलो का एडजेसेंट यहाँ है, ग्रीन का एडजेसेंट यहाँ है। तो अब ठीक है, अब तक हम येलो को ऊपर लेके सॉल्व करते, अब येलो को नीचे कर देंगे। जो वाला पार्ट नहीं बना है उसको पकड़ के राइट एल्गोरिथम चलाएंगे तब तक जब तक कि हो ना जाए। हो गया, फिर दूसरा वाला लेके राइट एल्गोरिथम। ये हो गया, आप देखो, और इसके बाद इसको ऐसे मिला दो, हमारा क्यूब सॉल्व हो गया। ठीक है, मैंने एक और अंदर डे 1 है। पहले से इसमें टेप लगा दिया। ये देखो, ये भी अच्छा है। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।